सिंगरौली में रुक रुक कर पिछले 48 घंटों से लगातार बारिश जारी है। इसी के साथ ही नेशनल हाईवे 39 पर सीधी सिंगरौली पहुंच मार्ग पर पुल बह गया है, जिससे करीब 20 गांव का संपर्क जिला से टूट गया है। वहीं दूसरी तरफ जियावन महानदी और सेमरा नदी काफी उफान पर है। सरई को जोड़ने वाली सेमरा नदी पर बने पुल के ऊपर पानी पहुंच गया है, लेकिन पुलों पर तेज बहाव को देखते हुए सिंगरौली जिला प्रशासन ने अब तक कोई भी ठोस कदम नहीं उठाया है। वहीं पुल के ऊपर लोग खड़े होकर नजारा देख रहे हैं, गाड़ियां निकल रही हैं। ऐसे में कब कोई हादसा हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता। पुल के ऊपर पानी पहुंचने के बाद भी स्थानीय लोग जान जोखिम में डालकर इन तेज बहाव वाले पुलों को पार कर रहे हैं। लगातार हो रही बरसात के बाद यहां पर खतरा और भी बढ़ गया है, तो वहीं कई लोगों के घर धराशायी होने की भी खबर हमारे सामने आई है। इसी के साथ ही गरीबों को रहने की भी समस्या यहां पर हो रही है। सिंगरौली से संतोष द्विवेदी की रिपोर्ट।